हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप आप सभी बढ़िया। तो आज का प्लान कुछ ऐसा है, यही होने वाला है यार। आज का प्रैंक देखते हैं कैसे रिएक्ट करते हैं लोग इस फेक स्नीज प्रैंक के ऊपर। मज़ा आने वाला है यार। तो मिलते हैं आप सभी से प्रैंक के बाद। उठा के पट दूंगा, चीर दूंगा, फाड़ दूंगा साले। मरना तेरे को डर नहीं लगता? पानी था तेरे ऊपर पड़ा ना, जो भी पानी था। ये देख, कैमरा हाई कर दे वहाँ पर। मास्क किधर थोड़ा मास्क पाओ यार। पानी छुटे मैं थोड़े ऊपर पानी निकला एक हो मास्क पाओ। ये कैमरा लगे रहे थे, ये कोई गल हाई करो। तो आई होप यार आप सभी ने इस प्रैंक को एंजॉय किया है। तो अगर आपने यहाँ तक ये प्रैंक देख लिया तो प्लीज़ इस प्रैंक को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब, तो यहाँ बना बटन दबा दो, दिल खोल के सब्सक्राइब कर दो। इसके अलावा आज भी मैंने बहुत लोगों को नोटिस किया जिन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ था। तो यार क्या कर रहे हो, बी अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, मास्क पहनो, कोरोना वायरस यहाँ भी है। और आप रखो अपना ध्यान। बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल, डू व्हाटएवर यू वांट, हैव अ नाइस डे।